watching this special report on India today. I'm Nabila Jamal. I'm right here at the epicenter in Kolkata, where the gruesome rape and murder of a young trainee doctor at the RG Kaur Medical College and Hospital has happened. I'm going to take you through in this special half-hour report and all the twists and turns that have emerged in this incident. I have with me two of the best of our crime reporters. We have Shams Tahir Khan, our managing editor, Crime for India Today. We also have our very own Arvind Oja, crime editor with our channel, to give you the finest opinions and what and how they see this case panning out. Let's first now take a look at all the shocking revelations coming to fore in this case as the CBI intensifies its probe. We're looking at the noose tightening around the ex-principal of RG Kaur Medical College and Hospital, Sandeep Ghosh. And in the meanwhile, the Kolkata police, after receiving immense criticism, has suspended two of their ACPs and one inspector for negligence in their duty, for not able to secure the RG Kaur Hospital premises and allowing for vandals, thousands of them, to barge into the hospital and vandalize property. And while that happens on one end, we're looking at massive protests at different parts of Kolkata city, mounting pressure on the administration and the central agency, the CBI, and the government to ensure women are safe at workspaces. Let's have a look. The probe into Kolkata rape and murder case is at a crucial stage. Justice! The CBI, which met the family of the victim, has focused on the former principal of RG Kaur Medical College, subjecting him to multiple sessions of marathon grilling. On Wednesday, Dr. Sandeep Ghosh was called for the sixth straight day. CBI has also grilled ASI Anoop Datta and aide of rape murder accused Sanjoy Roy. The Kolkata cop was seen running away to evade the media ahead of his questioning. Two assistant commissioners of police and an inspector were suspended for negligence over mob vandalism at Kolkata's RG Kaur Medical College and Hospital, the scene of crime. India Today accessed damning documents over delay in filing of the FIR. The cops, despite receiving a complaint from the hospital at 2:45 p.m. on 9th August, delayed filing the FIR until 11:45 p.m., a near nine-hour gap hinting at laxity. Shocking revelations have come to the fore about rape-accused Sanjoy Roy. He visited a red-light area, harassed a woman on the streets, and asked another woman to send nudes. He later went to the RG Kaur Medical College and peeped into the operation theatre while drunk before attacking Abhaya in the seminar room. After the Supreme Court order, the RG Kaur Hospital is now under the CISF's cover. CISF takes charges of the security of the RG Kaur Medical College and Hospital. We can see now the DIG of the CISF have arrived over here, and they took brief from the Kolkata police cops and also met the hospital authority, and he reassured that all kind of measures are being taken to for increase the security of the RG Kaur Medical College and Hospital. Remember, following the Supreme Court's order, the security arrangements have been handed over to the CISF. The doctors, meanwhile, continue to stage massive protests for justice. Medicos from RG Kaur Hospital, colleagues of Abhaya, marched on the streets. I'm catching my breath as I walk with the young doctors here as they march from the Health Ministry's office here in Kolkata all the way to the CBI's office as they refuse to withdraw their protest. They want to ensure they keep up the pressure and show solidarity with the RG Kaur Hospital victim.
What's your protest all about today? Today we have main two demands. First is we have peacefully gathered around CGO complex. That's just a message to the CBI. It's a request so as to do transparent investigation and so as to bring up with the report that will be presented tomorrow in the Supreme Court. Secondly, main it is against our Shastra Bhavan, which is the health center for who conducts all the health services along the state. Our main protest is we want resignation of the authorities. We want resignations of the principal, of the MSVP, who were there at that time. We know, but we have seen and we have gotten the news that it's more than one person for sure. And we wanted to be completely verified what all people have been involved in this rape case. You're saying there could be an attempt to cover up the case? There can be. The vandals were motivated to deliberately, absolutely, on the day of independence, at the midnight of independence, they came in a thing and they were actually literally shouting up in name of the leaders, those who were leading the Rajkumar movement. Yeah. How could they know? How could they know that where is the ENT department, where is the chess department? Yeah. And they wanted to vandalize only the chess department, but they wrongly destroyed the ENT department. How is that possible? If they entered only the emergency department, they destroyed everything. It's not possible unless and until they were motivated to do that only. Amid battle for justice for Abhaya, India Today has accessed the heartbreaking last diary entry of the young doctor, where she noted down her dreams to excel in medicine, ambition to win a gold medal, and her love for her father's well-being. A young and promising life violently snuffed out. It's now an endless wait for justice. With Nabila Jamal and Ritik Mandal from Kolkata, Bureau Report, India Today. I have with me Arvind Oja himself. He's been very closely tracking the story. Arvind, यहाँ पर जो केस है, इतना देर क्यों लग रहा है ये केस को क्रैक करने के लिए? देखिए, देर इसलिए भी लग रहा है क्योंकि इस केस में एक के बाद एक अलग अलग थ्योरी सामने आई. एक जो डॉक्टर है उसने सबसे पहले ये क्लेम किया कि उसने पोस्टमार्टम रिपोर्ट देखी और उसमें उसने जितने सीमेंस ग्राम की बात की, जितने ग्राम सीमेंस, हाँ, वो एक से ज्यादा लोगों के होते हैं. लेकिन, हाँ, जब इंडिया टुडे ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमने एक्सेस की, उसमें ये पता चला कि जो जेनेटलिया का वेट है, वो उससे ये क्लियर हुआ. जो पीएम रिपोर्ट है उससे एक चीज तो क्लियर होती है कि सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, लड़की के साथ मारपीट हुई है. लेकिन जो चोट के निशान भी है वो टिश्यू टियर, मतलब बहुत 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 ऐसे बहुत ज्यादा जख्म नहीं है, मतलब सेक्सुअल असॉल्ट के. तो अगर मैं पूछूं कि क्या सही में एक से ज्यादा आदमी इन्वॉल्व है इसमें, आप क्या कहोगे? नहीं, अभी तो देखिए, जो डीएनए की रिपोर्ट है, जो सीमेंस की रिपोर्ट है, वो आनी बाकी है. वो आएगा तभी ये क्लियर हो पाएगा कि ये गैंगरेप है या रेप है. लेकिन जो क्राइम सीन है, जो अब तक मैंने कोलकाता पुलिस की इन्वेस्टिगेशन देखी और जो सीबीआई की अभी भी देखी, ये लगता अभी तक लग रहा है कि ये रेप है और मर्डर है. क्योंकि जो शुरू की थ्योरी थी, अगर हम शुरू की थ्योरी की बात करें, अब उस थ्योरी में क्लियरिटी आ चुकी है. तो इस वजह से कम पोस्टमार्टम रिपोर्ट देखकर ये समझ में आता है कि ये एक रेप की घटना है. लेकिन फिर वही बात है कि ये रेप है या गैंगरेप है. हाँ, मैं वही क्वेश्चन पूछने वाली थी कि आप गैंगरेप ये नहीं मानते हो? नहीं, मैं नहीं मानता यार, मानता हूँ. ये सब कुछ चूंकि देखिए, अब ये केस पूरी तरह से फॉरेंसिक साइंस पर डिपेंड है और जो भी वेजाइनल स्वैब लिया गया है या विसरा रिपोर्ट लिया गया है, उसकी एक रिपोर्ट आएगी. अब तो सीएफएसएल की टीम भी आ चुकी है. लेकिन फिर जब इंडिया टुडे ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट एक्सेस की, हमने बारीकी से उसको और जो मेडिकल एक्सपर्ट है उनसे जब बातचीत की, तो उसमें जो इंजरी के मार्क है या फिर जो उसमें जो कुछ उसमें डिटेलिंग है, उससे कम से कम ये समझ में आता है कि ये एक शख्स का काम हो सकता है जो चोट का है. लेकिन फिर वही बात है कि जब डीएनए की रिपोर्ट आएगी, सिमन की रिपोर्ट आएगी, तो तभी पूरी क्लियरिटी. फॉरेंसिक रिपोर्ट बाहर नहीं आया है? अभी तक फॉरेंसिक रिपोर्ट बाहर नहीं आई है यहाँ पर. तो ये केस जो आपके 10 साल के एक्सपीरियंस, 20 साल के एक्सपीरियंस आपके करियर में, ये केस आप कैसे रीड करते हो? आपका टेक क्या है इसमें? मेरा टेक यह है कि जो कोलकाता पुलिस ने अक्यूज अरेस्ट किया है संजय रॉय, इंडिया टुडे की टीम उसके घर पर गई, हमने उसकी खुद से, कोलकाता पुलिस ने भी की होगी,
सीबीआई ने भी की होगी, लेकिन इंडिया टुडे की टीम ने उसकी प्रोफाइलिंग की है। संजय रॉय के बारे में हम ये बताना चाहते हैं कि उसका फैमिली बैकग्राउंड आप देखिए, तो चार शादियां उसने की, तीन जो शादी करी वो बीबिया को मारा पीटा और मारपीट करता था और भाग गई। हाँ। वो कहाँ है कोई जानकारी नहीं है। अमूमन अगर एक बीवी का मिसकैरेज हो गया था, एक बीवी के बारे में ऐसा बताते हम लोग। हाँ। जब वहां पर गए तो कैंसर से उसकी मौत हो गई है, नंबर एक। यानी फैमिली में फिलहाल कोई नहीं है। जो बहने हैं उसमें एक बहन सिविल वॉलंटियर है, वो भी आपको बताऊं, वो भी सिविल वॉलंटियर, हमने उस बहन तक भी पहुंचे, वो भी इससे संबंध नहीं रखती। एक उसी चौल में रहती है जहां पर उसकी बहन, जहां पर इसकी मदर रहती है, वहां पर भी वो बहन से भी बात की, वो तो बहुत पहले से उसके परिवार ने डिसऑन कर दिया था संजय रॉय के। अब उसकी जो मदर है वो मेंटली डिस्टर्ब हो चुकी है, भूल जाती है, क्योंकि संजय रॉय का जो फादर है वो एक्सपायर कर गया था हार्ट अटैक से, वो बर्दाश्त नहीं कर पाए, इसलिए मेंटली डिस्टर्ब है। यानी संजय रॉय पूरी तरह से अकेला रहता है, एल्कोहलिक है काफी ज्यादा है, एल्कोहलिक है और क्रिमिनल पास्ट रहा है, मतलब क्रिमिनल माइंडसेट रहा है। इस वजह से मुझे वो प्राइम सस्पेक्ट दिखता है और पूरा क्राइटेरिया ये फिट बैठता है कि वो प्राइम सस्पेक्ट हो। इसलिए मुझे कम से कम संजय रॉय इस केस में शामिल है, मुझे इस बात का कोई शक नहीं है, वो पूरी तरह से इस केस में शामिल मुझे दिखाई देता। अब कोई दूसरा है या नहीं है ये जब सीमन की रिपोर्ट आएगी तभी पता चलेगा। Meanwhile, the shady game around shielding the ex-principal of Archikar Hospital, Sandeep Ghosh, now unravels. His own ex-colleague, Akhtar Ali, has made some real damning allegations. Claims that Sandeep Ghosh is quite close to the main accused in this case, Sanjay Roy. He says that Sanjay Roy acted as Sandeep Ghosh's bouncer. In fact, his personal security aide. Also accuses Sandeep Ghosh of multiple allegations of corruption, of trying to manipulate tender, of also misusing or selling off unclaimed bodies. Some really shocking revelations in this India Today exclusive chat he's had. Listen in. He's emerging as the villain in the Archikar hospital rot. The man in the eye of the storm after horrific hospital rape and murder is witnessing more skeletons tumble from his closet. Former Archikar principal Dr. Sandeep Ghosh, who sold the suicide theory to Abhya's parents, has now been linked to the alleged rapist killer. His ex-colleague and a former superintendent of the hospital told India Today that Dr. Ghosh used accused Sanjay Roy as his security staff and a bouncer. जो मेन कल्प्रिट कोलकाता पुलिस की ओर से कहा जा रहा है उसका किस तरह का वर्चस्व था वहां पे, कुछ आपको पता चला है? संजय राय को अभी मैंने देखा, उस टाइम में बहुत अच्छी तरीके से नहीं जानता था, बट मैं इतना ऑब्जर्व किया हूं कि प्रिंसिपल के जो बाउंसर होते थे चार लोग, उसमें ये संजय राय भी था। Dr. Ghosh's ex-colleague hinted at a clear Bengal government patronage for the tainted principal, revealing that he was shielded despite a vigilance probe finding him guilty for multiple misconducts. Akhtar Ali said that the state government had instead shunted out members of the vigilance probe team the same day of the damning report. मैंने जब इंक्वायरी रिपोर्ट सबमिट कर रहा था उसी वक्त पहले उन्होंने मुझसे अपना बंदा भेज करके नेगोशिएट करने का कोशिश किया, जब नहीं कर पाए तो मुझे डराने धमकाने का कोशिश किया गया, फिर उसके बाद मेरा तबादला कर दिया। उन्होंने करवाया, इतना पावर था तभी तो अब देख नहीं रहे उनका पावर, दो बार उनका ट्रांसफर हुआ, फिर इतना कुछ देने के बाद आज तक उनके अगेंस्ट में कोई इंक्वायरी नहीं हुआ। द फॉर्मर प्रिंसिपल ऑल्सो फाउंड हिमसेल्फ फेसिंग चार्जेस ऑफ शूटिंग पॉर्न फिल्म्स, रनिंग एन एक्सटॉर्शन रैकेट एंड बीइंग ब्रेन बिहाइंड अ बायोमेडिकल बेस्ड स्मगलिंग स्कैम। There is a situation in this Archikar Medical College. The complaint of corruption, the complaint of extortion, there are complaints regarding exchange of money to make one pay, pass or fail. Dr. Ghosh was grilled for the sixth straight day by the CBI, which has found discrepancies in his statements. The powerful people who overturned the ex-principal's three successive transfer are also under lens. With Indrajit Kundu, Nabila Jamal, Suryagini Roy, Anirban Roy in Kolkata, Bureau Report, India Today.
course, as we continue to report relentlessly amid the rains, yeah, I'm going to cut across to Shams Tahir Khan, who joins us. Shams ji, if you can give us a little understanding on why is this investigation really taking so long? देखिए, इसमें कई चीजें हैं। शुरुआत में चूंकि कोलकाता पुलिस ने पहले मामले की जांच की, पहले चार दिन, उसके बाद 13 अगस्त को कोलकाता हाईकोर्ट के बाद केस सीबीआई को सौंपा गया, तो अब लगभग लास्ट 8 डेज से सीबीआई इस केस की जांच कर रही है। अब तक की पूरी जांच में जो इस केस में एक अड़चन आ रही है, और वो ये है कि फॉरेंसिक रिपोर्ट नहीं आई। अब हालांकि हो सकता है फॉरेंसिक रिपोर्ट सीबीआई को मिल चुकी है, लेकिन ये अभी तक इसका मतलब कोई कंफर्मेशन नहीं दे रहा है। तो जब तक फॉरेंसिक रिपोर्ट नहीं आ जाएगी, मुझे नहीं लगता है कि इस केस को सीबीआई खोलने का दावा करेगी, क्योंकि इसी फॉरेंसिक रिपोर्ट के ऊपर ये पूरा डिपेंड करता है कि मामला रेप का है या गैंग रेप का है। अब फॉरेंसिक रिपोर्ट कैसे आती है, उसके बाद ही ये केस आगे बढ़ेगा। हालांकि उम्मीद यही है कि कल, चूंकि 22 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने कहा स्टेटस रिपोर्ट देने के लिए सीबीआई को, तो बहुत मुमकिन है कि कल इस बात का खुलासा हो जाए कि सीबीआई को अभी तक फॉरेंसिक रिपोर्ट मिली भी है या नहीं मिली है। बट वाई यहाँ पर जो फॉरेंसिक रिजल्ट्स है अभी तक बाहर नहीं आया है? ये थोड़ी सी हैरानी की बात है, क्योंकि आमतौर पर ऐसे केसेस में जिसमें रेप से जुड़े हुए मामले जिसकी इन्वेस्टिगेशन होती है फॉरेंसिक लैब में, 2 दिन के अंदर, 48 आवर्स के अंदर ये रिपोर्ट आ जानी चाहिए, और ये तब जल्दी आ जानी चाहिए जब आपके पास विक्टिम और सस्पेक्ट दोनों है, क्योंकि ऐसे मामलों में विक्टिम के साथ साथ सस्पेक्ट के ब्लड सैंपल लिए जाते हैं, फिर दोनों की डीएनए प्रोफाइलिंग की जाती है। डीएनए प्रोफाइलिंग मैच करगी तो फिर ये क्लियर है कि सस्पेक्ट ही अक्यूज्ड है। लेकिन अगर डीएनए प्रोफाइलिंग में और भी कई लोगों के डीएनए प्रोफाइल मिलते हैं विक्टिम के साथ, तो इसका मतलब है कि कुछ और लोग हैं। तो यहाँ पे इसलिए ये केस आसान था कि विक्टिम आपके पास है संजय राय के साथ, और संजय राय अक्यूज्ड है, तो संजय राय का ब्लड सैंपल ऑलरेडी कोलकाता पुलिस लेकर पहले ही दे चुकी है फॉरेंसिक लैब को कोलकाता के, क्योंकि तब तक केस कोलकाता पुलिस के पास थी। लेकिन 2 दिन के अंदर जो रिपोर्ट आनी चाहिए थी, आज लगभग 10 दिन से ज्यादा हो गए। हालांकि ये भी कहा जा सकता है कि शायद ये रिपोर्ट सीबीआई के पास हो, लेकिन वो इसका खुलासा नहीं कर रही। क्या आप भी समझते हो शम्स जी कि यहाँ एक से ज्यादा आदमी इन्वॉल्व है इसमें? ये थ्योरी असल में मुझे लगता है कि एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट और उसको लेकर कंफ्यूजन हुआ, और फिर एक डॉक्टर साहब का बयान जिसमें सीमेन को लेकर 151 मिलीलीटर वो जब बात आई, तो उसको लेकर फिर ये हुआ कि ये गैंगरेप हो सकता है। हालांकि भी ये कहना कि रेप है कि गैंगरेप है मुश्किल है, लेकिन थ्रू आउट अभी तक के अगर आप पैटर्न देखें कोलकाता पुलिस की इन्वेस्टिगेशन की और सीबीआई की, कोलकाता पुलिस ने 4 दिन तक इस केस की जांच की, एक ही आरोपी को पकड़ा है, वो है संजय राय। लास्ट 8 डेज से सीबीआई इस केस की जांच कर रही है, अभी तक कोई अरेस्टिंग नहीं है संजय राय के अलावा, वो भी कोलकाता पुलिस ने किया, तो उसके अलावा अभी तक कोई सस्पेक्ट भी सामने नहीं आ रहा। एक प्रिंसिपल से पूछताछ हो रही है, मुझे नहीं लगता कि प्रिंसिपल का मर्डर या फिर रेप या क्राइम में इन्वॉल्वमेंट है। हाँ, डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस, सेमिनार हॉल में जिस तरीके से लोग घुसे सुबह से होने के बाद, ये इंसिडेंट रात को एफआईआर दर्ज होती है, फैमिली को लेट इन्फॉर्म किया जाता है, पुलिस को बाद में खबर दी जाती है, वहाँ ये डॉट क्रिएट होता है। लेकिन रेप और गैंग रेप, ये वही मैं जो कह रहा हूँ कि फॉरेंसिक रिपोर्ट आ जाएगी तो क्लियर हो जाएगा। लेकिन अब तक के अगर आप पूरे पैटर्न को देखें, तो मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई अभी तक के दूसरे आरोपी या दूसरा सस्पेक्ट किसी के ऊपर सीबीआई की नजर गई है, वरना 7-8 दिनों में तब तक अरेस्टिंग हो जानी चाहिए। और शम्स जी, अंत में आपके 30 साल के एक्सपीरियंस में ये केस को आप कैसे देखते हो? अभी तक की जो पूरी इन्वेस्टिगेशन लास्ट 11 डेज की, उसको देखते हुए मुझे ये लगता है, मेरी अपनी फीलिंग है और हो सकता है मैं गलत हूँ, कि जो कोलकाता पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू की थी जिस संजय राय के साथ, और मुझे लगता है कि वही इन्वेस्टिगेशन की लाइन सीबीआई की है, और आखिर में शायद यही एक रिपोर्ट आएगी सीबीआई की भी कि इस जूनियर डॉक्टर के पूरे केस के मामले में एक ही अरेस्ट होगा और वो है संजय राय। प्रिंसिपल के खिलाफ हो सकता है डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस का मामला दर्ज किया जाए, हो सकता है अरेस्ट भी कर ले सीबीआई, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसके अलावा और अभी तक, चूंकि 8 दिन हो गए, बड़ी बेसिक चीज है, 8 दिन में आपके पास अक्यूज्ड कस्टडी में है, इतनी लंबी पूछताछ हो चुकी है, अगर किसी और के ऊपर शक होता तो गिरफ्तारी होती, लेकिन अभी तक इस पूरे केस में पहले दिन से एक ही गिरफ्तारी हुई है, दूसरी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। तो इन सारी चीजों को देखते हुए मुझे लगता है कि जो कोलकाता पुलिस की इन्वेस्टिगेशन थी, शायद वहीं पर जाकर यह केस खत्म होगा। जी,
जी शमजी, बहुत धन्यवाद. थैंक्स वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस एंड गिविंग अस दोस पर्सपेक्टिव्स. एंड थैंक यू अरविंद ओझा एज वेल. दैट्स इट फॉर मी हियर. आई एम गोना ट्राई एंड गेट सम कवर फ्रॉम द रेन्स, बट इंडिया टुडे विल कंटिन्यू कीपिंग द स्पॉटलाइट ऑन द स्टोरी. वी विल ट्रैक एवरी एंगल. द सुप्रीम कोर्ट इज येट टू टेक अप द प्रोब रिपोर्ट एंड देयर कुड बी सम रेवलेशंस मेड इन द कोर्स ऑफ द वीक. थैंक्स वेरी मच फॉर वॉचिंग. वी आर स्लिपिंग इनटू अ शॉर्ट ब्रेक. स्टे ट्यून्ड विद इंडिया टुडे.